एक दिन एक नन्ही लड़की को एक जख्मी तोता मिला। तोता उदास और खामोश था। लड़की ने तोते की देखभाल शुरू की, उसे पानी दिया, खुराक दी और नरम बातें की। चंद दिनों बाद तोता ठीक हो गया और अचानक बोलना शुरू कर दिया। तोता बोला, शुक्रिया, तुमने मेरी मदद की, मैं तुम्हारा दोस्त हूँ। लड़की खुश हुई और मुस्कुराई। तोते ने उससे कहा, दूसरों की मदद करना सबसे बड़ी खुशी है। उस दिन से लड़की ने हमेशा अच्छे काम करने शुरू किए।